हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम, जय श्री राम। अक्सर आजकल आप लोग एक शिकायत लोगों से सुनते होंगे कि हमारी पैर की पिंडलियों में दर्द होता है, एड़ियों में दर्द होता है। तो उस दर्द को कैसे ठीक करना है, इसके कारण तो बहुत सारे हो सकते हैं। पहला कारण तो आपका खान-पान, रहन-सहन है। खान-पान में अगर कुछ विटामिन्स की कमी है, कैल्शियम या विटामिन डी की, तो उसकी आप डॉक्टर की देख-रेख में उसकी पूर्ति कीजिए। उसका आता है दवाइयाँ, वो ले लीजिए। साथ ही अगर आप मस्कुलर जो इनएक्टिवनेस होता है, आप कुछ कर नहीं रहे हैं, तो उसके कारण भी हो जाता है। तो उसके लिए अभ्यास आपको बताया जा रहा है। आपको कुछ नहीं करना, बस आपको दीवार से लग कर के पैर को ऊपर पैर के पंजों को और एड़ियों की सहारा से खिंचाव देना है। आपने पहले देखा कि हम लोग पहले दीवार की तरफ मुँह करके किए थे, हाथ ऊपर करके। इसी अभ्यास को मैं पलट के आपको दिखा दे रहा हूँ। तो इसी तरह से आपको ये अभ्यास करने हैं और 20-20 बार दोनों तरफ से कर लेना है। 20-20 2 राउंड कर लीजिए इसको दिन भर में कभी भी। और उसके बाद एक और अभ्यास है ये फॉरवर्ड बेंडिंग हाफ 90 डिग्री पे। और इसमें आपके जो पैर की मांसपेशियाँ जो दिख रही हैं पीछे वाली, उसमें खिंचाव आएगा। इसमें आपको दबाव डालना है आपके पंजे जहाँ से शुरू होते हैं, वहाँ पैर के तलवे में जो पंजे जहाँ शुरू होते हैं, वहाँ पे दबाव डालते हुए आगे की तरफ झुकने की कोशिश करते रहना है और खिंचाव महसूस करना है पैरों में। और इसको होल्ड करके रखिए कम से कम 20 सेकेंड, 10 सेकेंड ऐसे। इसका भी 5 राउंड कर लेंगे, वो भी अच्छा है। और साथ ही अगर आप हाथ को नीचे करके खिंचाव लाते हैं मांसपेशियों में, पैर के मांसपेशियों में, वो भी आपके लिए बेहतर रहेगा। तो इस तरह से कुछ कुछ अभ्यास आप पैर के लिए करेंगे तो जो मस्कुलर इनएक्टिवनेस है आपके बॉडी में, पैरों में, वो दूर होगा और आपका जो समस्या है वो जल्द से जल्द ठीक होने लगेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्ते, प्रणाम।